नमस्कार मेरे पशुपालक भाइयों। आज है मेरे जर्नी का 34वां दिन। शाम की शुरुआत होती है मेरे प्यारे पशुओं के साथ। सबसे पहले देखता हूँ कि मेरी काजल, पारो, सोनम सब ठीक ठाक खड़ी हैं और मेरी भैंस भी खड़ी है। सब खाने के लिए बेसब्र होकर ही तैयार कर रही थी। फिर मैं लाता हूँ हरा चारा और भूसा। फिर मैं इनकी तैयार करता हूँ फीड। प्यार से सबको खिलाता पिलाता हूँ ताकि ये हमेशा स्वस्थ और खुश रहे। जब इन्हें शांति से खाता देखता हूँ तो मेरे दिल को एक अलग सुकून मिलती है। फिर मैं इनकी बाड़े की अच्छी से सफाई करता हूँ क्योंकि गौशाला में साफ सफाई बनी रहे। इसी के साथ मेरे दिन का अंत होता है। धन्यवाद।